Bande Guru Padadandam Bhakta Bindasamannitam Sri Chaitanya Prabhu Mande Nityananda Sahoditam Sri Nanda Nandanam Bande Radhika Charanodayam Gopijana Samayuktam Bindavanam Manoharam Vanshakalpataruvascha kipasindu vyavacha Patitanan pavane bhavishnavibhyo namo namaha Mokyan karoti vachalam pangum langhetagirim Yatki patamahang bandhi paramananda madhavam Brindavai tulsidev vai piyavai kesavasacha Shna bhakti pade devi sattva vattvai namo namaha Narayana namaskitta narancaiva narottamam Devim saraswati vyasam tato jayo mudirai Sankirtane krishna kathopadeshe Gauriya patrasya prakasane cha Sadanurakta guru bhakti yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Barona Deyam Sada Paribhavagnam Avishtaduham Tethas Padam Siva Virajanatam Saranyam Betatiham Panatopal Havadi Bhutam Bande Mahapurushate Charunarvindam Yat Pada Pallavanaka Chandamani Chataya Bispurijita kimapigubhodushu adarshi Purnana rama gatina saragura saramurtihi Saradhikamai kada kipam karoshi Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Bindu Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Bindu Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Ajanulambita bhujau kanukaha budhato Sankirtanai kapitaro kamalayatakso Vishambaro dijabaro yugadharma palo Bande jagat priyakaro karuna bhataro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibha Rupam Muktin Cha Muktin Cha Dadasinitam Bhavanurupena sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara bibushi tavam bhagam Narayano priyamanangamada paharam Varanasi purapati bhajavi shanatham Vagisha Jusho Vadane Lakshmir Jasha Chavakshashi Jasyasthi Hidar Sambhit Tvam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Ram Ram Hare Hare Namo Chintamani
Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purnaha Shuddha Nitya Mukta Abhinnatyat Namo Namina Namo Chintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purnaha Shuddha Nitya Mukta Abhinnatyat Namo Namina Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Lakar Prabhupada Paramahansa Jagat Guruji ne bataye naam aur nami abhinna vastu hai lekin kab samajh paaye how we can realize that naam non different from nami that is the main question Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Lakar Prabhupada Paramahansa Jagat Guruji ne bataye je naam aur nami अभिन्न वस्तु है अलग वस्तु नहीं है हम लोगों का जो अनर्थ है जितना सारे अनर्थ है ये अनर्थ हटाने का बात हट जाने का बात ये विषय उपलब्धि होने लग जाएगा ये उपलब्धि आने लग जाएगा लेकिन ये अनर्थ है देयर इज वन गैपिंग भगवान का नाम अर्थात भगवान और मैं हूँ जिसको शुद्ध जीवात्मा बोला जाए इस बीच में एक दीवार खड़ा हो गया इस बीच में एक दीवार है वो है माया का दीवार गैपिंग इसीलिए समझ में नहीं आ रहा है मैं तो शरीर नहीं हूँ आत्मा हूँ लेकिन आत्मा का करीब करीब रहना चाहिए भगवान लेकिन रहता नहीं क्यों रहता है लेकिन अनुभव में नहीं उतारता तमाम अनर्थ हटने का बाद ये अनुभव होने लग जाएगा प्रभुपाद कह रहे हैं श्री कृष्ण नाम जब निरपराध उच्चारित तो होने से आप लोग स्वयं अनुभव कर सकोगे ये नाम नामी अभिन्न है और ये नाम से तमाम सिद्धि हथेली पे है ये अनुभव में हो जाएगा ये अनुभव में जरूर आएगा लेकिन अब नहीं कृष्ण नाम जब निरपराध कोई अपराध शून्य होगा दशविध नाम अपराध है इस बारे में भी चर्चा होनी चाहिए हरि नाम चिंतामणि हरिनाम चिंतामणि बोलने से जो चर्चा है ये बड़ा एक्सटेंसिव फील्ड है वो चर्चा श्रील सच्चिदानंद भक्तिवेदांत ठाकुर जी ने हरिनाम चिंतामणि बोल के एक किताब संकलन किया है और बातों बातों में आ गया सो ये बोलना उचित है श्रील भक्तिवेदांत ठाकुर जी ने बताया ये जो किताब है ये किताब हर कोई के लिए नहीं है दिस बुक इज नॉट फॉर एवरीबॉडी इट इज रेस्ट्रिक्टेड रेस्ट्रिक्शन क्या है भक्तिवेदांत ठाकुर जी ने बताएं ये जो किताब है ये हर कोई का लिए नहीं है जो लोगों का श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु का चरण में दृढ़ विश्वास पैदा हुआ और इतना ही नहीं जिन लोगों का हृदय में नामाश्रया भक्ति में श्रद्धा पैदा हुआ अर्थात नाम में प्रगाढ़ विश्वास और नाम आश्रय करके मैंने जो करे हमारा नाम ही करेगा ये नाम आश्रयत्विका भक्ति ये नाम अश्रया भक्ति में जिसका श्रद्धा पैदा हुआ है ये किताब ओ लोगों का लिए ही है साधन भक्ति जितना प्रकार का है 64 किस्म का साधन भक्ति का लिम्स बताया गया इनमें नाम अश्रया भक्ति सर्वश्रेष्ठ है सर्वसिद्धि होता है ऐसा विश्वास जिन लोगों का हृदय में है ये लोग सर्वत्र मशाल दे आर द बेस्ट ऑफ ऑल साधक
माने भजन करने वालों में ये सर्वश्रेष्ठ है। भजन करने वालों में ये सर्वश्रेष्ठ है जो नाम में ही सब होता है। नाम में प्रगाढ़ विश्वास आस्था, ये विश्वास जिन लोगों का है ये भजन करने वालों में सर्वश्रेष्ठ है। चाहे गृहस्थी हो चाहे त्यागी हो फर्क नहीं पड़ता। महाप्रभु जी का जो शिक्षाष्टकम है इसी में, इस शिक्षाष्टकम में इसी बात को खुलासा किया गया। नाम नाम अकारी बहुधा निज सर्वशक्ति तत्तार्पिता नियमित स्मरणे नकालो इतद्दिशित वकृपा भगवान ममापि दुर्दैवम इद्दिशम मिहाजनी नानुरागा। महाप्रभु का शिक्षा क्या है? महाप्रभु का जो शिक्षा है ये भरपूर, ये शिक्षाष्टकम जो है महाप्रभु का, ये 8 श्लोकों में महाप्रभु का भरपूर शिक्षा मिल सकता है, लेकिन बद्धजीवों के लिए संभव नहीं है। गुरुवर्गों से ये सुना है, जितना सारे गोस्वामी लोगों ने जितना सारे किताब रचना किया है, गोस्वामी लोगों ने जितना सारे किताब रचना किया है ऑल आर द एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ शिक्षाष्टकम। शिक्षाष्टकम जो है ये तमाम गोस्वामी लोगों जो किताब है, ये किताब ये शिक्षाष्टकम का व्याख्या है। एक्सप्लेनेशन मतलब ये शिक्षाष्टकम 8 श्लोकों में महाप्रभु भरपूर तमाम शिक्षा को इकट्ठा रख दिया, एक जगह हो गया। सारे मिलता है और शिक्षाष्टकम में महाप्रभु जी ने कैसे विप्रलंब भाव आदि सब दिखाए, सारे दिखाए। कैसे भाव से करना चाहिए, क्या करना चाहिए, नाम भजन कैसे होता है, नाम कब जिह्वा में उदित होता है, ये सारे विचार महाप्रभु जी ने दिखाए हैं। और अगर हरिनाम चिंतामणि का चर्चा करने जाए तो हरिदास ठाकुर का चर्चा करना जरूरी है। क्यों? जब भी महाप्रभु स्वयं भगवान है, महाप्रभु तो स्वयं भगवान है ठीक है इसका कोई, लेकिन होते हुए भी महाप्रभु आचार्यों के द्वारा भक्तों लोगों के द्वारा अपना जो सिद्धांत विचार, अपना जो शिक्षा प्रसारित करने के लिए हर वक्त सचेष्ट है। महाप्रभु का चेष्टा क्या है? ना हरिदास ठाकुर के द्वारा नाम महिमा प्रकाश करो, रूप गोस्वामी पद के द्वारा रस तत्व का प्रकाश करो, सनातन गोस्वामी पद के द्वारा स्थिति शास्त्र का स्थापना करो, एक एक भक्तों के द्वारा एक एक विषय का प्रचार करना महाप्रभु का ये मकसद है। जब भी महाप्रभु का शिक्षाष्टकम में महाप्रभु का तमाम शिक्षा मिलता है ये ठीक है, फिर भी ये जो हरिदास ठाकुर आचार्य जो है, नाम का आचार्य जो है, हरिदास ठाकुर नाम का आचार्य जो है, नाम सबसे बड़ा है, ऊपर नाम से बढ़कर कुछ नहीं है, राम से नाम से बढ़कर कुछ नहीं है। तो ये नाम का जो आचार्य कर दिया, बना दिया हरिदास ठाकुर, तो ये आचार्य का माध्यम नाम का महिमा ज़्यादा प्रकाशित किया महाप्रभु। ये नियम है, महाप्रभु का नियम है। महाप्रभु स्वयं कोई संप्रदाय प्रकाशित नहीं करते, दिखा पिखा नहीं देते, भक्तों के द्वारा करवा लेते हैं, भक्तों के द्वारा भगवान करवा लेते हैं, यही महाप्रभु का विचार। जितना सारे ऑनर है, सम्मान है, जितना सारे सम्मान है सब भक्तों लोगों को देना चाहता है, सब भक्तों लोगों को देना चाहता है।
भगवान स्वयं नहीं लेना चाहता है। जैसे जैसे हरिदास ठाकुर को इतना हरिदास ठाकुर का महिमा इतना प्रकाश किया स्वयं भगवान, माधवेन्द्रपुरी बाद जी का महिमा प्रकाश किया, देखो सनातन गोस्वामी का महिमा प्रकाश किया, रूपक गोस्वामी बाद का महिमा प्रकाश किया, सब कोई का महिमा भगवान स्वयं प्रकाशित करते हैं। ये भगवान का नियम है, भगवान का ये नियम है। यद्यपि महाप्रभु का तमाम शिक्षा शिक्षास्तक में मिलता है, फिर भी बद्धजीव का हिम्मत नहीं है इसका गहरा विचार को समझे। इसीलिए गुरुवर्गों ने बताया जितना सारे गोस्वामी लोगों का किताब है, ऑल आर द एक्सप्लेनेशन ऑफ शिक्षास्तकम, और विशेष करके नाम का महिमा समझने के लिए हरिदास ठाकुर को आचार्यों का नाम का महिमा का प्रकाश करने के लिए महाप्रभु स्वयं हरिदास ठाकुर जी को आचार्य रूप में ग्रहण किया। तो हरिदास ठाकुर का चर्चा किए बिना हमारा ये हरिनाम चिंतामणि, हरिनाम जो चिंतामणि विश इल्डिंग ट्री, चिंता करने से सब हो जाता, ये जो महिमा ये संभव नहीं है। हरिदास ठाकुर का महिमा बीचों बीच में ये चर्चा करना जरूरी है। शिला भक्ति विनोद ठाकुर जी ने बताया हरिदास ठाकुर जवन कुल में मुस्लिम कुल में आविर्भाव हुआ। क्यों हुआ मुस्लिम कुल में, भगवान क्यों ऐसा किया? बोले भगवान इच्छा करके अपना महान महान वैष्णवों को, भगवान इच्छा करके अपना महान महान वैष्णवों को नीचू कुल में आविर्भाव करवा के अपना महिमा को प्रकाश करके अभिमानी जीव को शासन करता है। अभिमानी जीवों का जो अहंकार, ये अहंकार को संकोच कराने के लिए, संकोच मिटाने के लिए भगवान इच्छा करके ऐसा करते। इसीलिए हरिदास ठाकुर जवन कुल में आविर्भाव हुआ, फिर नरोत्तम ठाकुर वैश्यकुल में आविर्भाव हुआ, गौरकिशोर बाबा जी महाराज वैश्यकुल में आविर्भाव हुआ, ऐसा होते रहते हैं, भगवान का ये नियम है। झोरू ठाकुर को नीचू कुल में आविर्भाव किया इच्छा करके, भगवान प्रमाण करने के लिए क्या प्रमाण? भक्ति सबसे बढ़के है, भक्ति सरकर सबसे बढ़कर, भक्ति का ऊपर कुछ नहीं है। और भक्ति के बिना जितना सारे व्यवस्था है, सारे व्यवस्था मुर्दा, एक मुर्दा व्यक्ति को भले भक्ति के अलावा, भक्ति छोड़कर बाकी चीज़ का कोई महिमा नहीं है। अगर कोई चाहे दिखाने के लिए तो मृतोदेहस्य मन्यनम लोकरंजनम, मृतोदेहो मतलब मुर्दा को, महापु मृतोदेहो को मुर्दा को, मुर्दा एक लेडी है बहुत सुंदरी, मर गई और उसको सोने का जेवर फेवर देके लगाना ये मूर्ख का काम है। जैसे एक मुर्दा को मृतोदेहस्य मंडनम लोकरंजनम, मुर्दा को ये जेवर आदि देके डेकोरेट करने का कोई मतलब नहीं है, ये तो मर गई, बोला हाँ मर गई सब। सो इच्छा करके महाप्रभु हरिदास ठाकुर को भगवान आविर्भाव करवाया, और उसके बाद महाप्रभु बेनापोल का जंगल में भजन करते रहे, निरंतर हरिनाम कीर्तन और तुलसी में पानी देना, ये दोनों का ही सेवा करते थे। लेकिन कुछ बदमाश आदमी पहले हरिदास ठाकुर का आविर्भाव बूरन गांव में, बूरन
one village at present in Bangladesh, Rajshahi ho sakta hai, Jasur bhi ho sakta, dekhna padega, kaha hai. To ye Banogram ka us paar karne se Jasur milta hai, shayad Jasur mein hi hoga. To Banogram mein, Banogram ka nikat, Buran naam ka ek koi gram mein, Haridas Thakur janam grahan kiya, thori dinon mein अपना स्वरूप को प्रकाशित कर दिखाने के लिए प्रकाशित करने के लिए अपना घरवार छोड़कर एक कुटीर निर्माण करके बेनापोल का जंगल में अपना एक भजन कुटिया निर्माण करके वहाँ नाम संकीर्तन और नाम स्मरण में दिन रात व्यस्त रहते थे. लेकिन कुछ आदमी इनके ऊपर हिंसा करके इनको गिराने के लिए दिखाने के लिए जो नीचा है इच्छा करके चिंतामणि नाम कर लक्ष्य हीरा नाम का एक वेश्या को चुना है. ओ रामचंद्र खान, इन्होंने हरिदास ठाकुर का इतना मान सम्मान प्रतिपत्ति को नाश करने के लिए इच्छा करके ये वेश्या को एंगेज कर दिया, लगा दिया. और ये वेश्या जी ने हरिदास ठाकुर का नाम संकीर्तन सुनते सुनते 3 दिनों का अंदर में इनका स्वभाव का बिल्कुल परिवर्तन हो गया. उसके बाद इन्होंने हरिदास ठाकुर का चरण आश्रय करके हरिनाम संकीर्तन करने लगी और हरिदास ठाकुर उधर से हरिदास ठाकुर आगे चलने का कोशिश की. आगे कहाँ, बल आगे एक जगह है जदुनंदन आचार्य जो कि अद्वैत गोसाई का शिष्य है. जदुनंदन आचार्य का घर में भजन कुटीर में जाके वहाँ भजन शुरू की और बीच बीच में हरिदास ठाकुर नाम का महिमा का बारे में कीर्तन करते रहते थे. और नाम का महिमा वहाँ एक गोपाल चक्रवर्ती बोल के एक बदमाश ब्राह्मण दुष्ट जिसका विश्वास नहीं है भगवान का चरण में, पूर्ण विश्वास नहीं है, ये क्या ये सभा में एक गोपाल चक्रवर्ती रघुनाथ दास गोसाई जी का जो पिता और पिताजी का बड़े भाई हिरण्य गोवर्धन इन लोग का नौकरी करते थे हिसाब किताब कुछ भी हो. इन्होंने ये सभा में हिरण्य गोवर्धन का इस सभा में हरिदास ठाकुर का अपमान किया. जब हरिदास ठाकुर ने बार बार हरिनाम का महिमा प्रकाश करने का प्रयत्न की, ये गुस्से में आकर बोले, ये इमोशनल है, ये भावुक है, अरे इतना तपस्या करने का बाद कुछ नहीं मिलता तो क्या हरिनाम में मिलेंगे, ये हो ही नहीं सकता. अगर है तो हम नाक कटेंगे, अगर नहीं है तो आपका नाक काटना पड़ेगा. सभा में सारे आदमी हाहाकार मचा दिया, यह हरिदास ठाकुर को अपमान करने के लिए किया. बाद में 3 दिनों का अंदर ये व्यक्ति का कोर बीमार इसका फैल गया. इन्होंने अपना अपराध समझ लिया. क्या बाद में हरिदास ठाकुर उधर से भी चल के फुलिया में आए, फुलिया में भजन की नाम, वहाँ भी बहुत सारे घटना हैं. फुलिया में माया देवी स्वयं हरिदास ठाकुर का गुफा का सामने आई और हरिदास ठाकुर को परीक्षा लेने के लिए आई और हरिदास ठाकुर का चरण में आश्रय ली, क्योंकि हरिदास ठाकुर को परीक्षा करने के लिए आई थी लेकिन कुछ कर नहीं पाई. बाद में हरिदास ठाकुर का चरण में आश्रय लेके माया देवी
आनंद में गदगद हो गए। ऐसा करके देखा जाए तो हरिदास ठाकुर का महिमा चारों ओर फैल गया। अंतिम में अद्वैत गोसाई भी हरिदास ठाकुर का महिमा प्रकाश की। जब अद्वैत गोसाई का पिताजी का श्राद्ध श्राद्ध कर्म होने का व्यवस्था की, उस श्राद्ध में श्राद्ध पात्र अर्थात जो पात्र श्राद्ध पात्र है ये भोजन कराया हरिदास ठाकुर को, और इसमें तमाम दुनिया गुस्सा होके अद्वैत गोसाई के साथ नाता संबंध तोड़ने का विचार किया। अद्वैत गोसाई जी ने बताया जे शास्त्रों में यही शास्त्रों में जो है मैंने वही किया, शास्त्रों का खिलाफ मैंने नहीं किया। हरिदास ठाकुर में हरिदास ठाकुर बड़ा दुखी होके बोलने लगे, आप कैसे ऐसे कर रहे हो, समाज में रहते हो, हैं मैं नीचा हूँ, मैं नीचा खानदान में पैदा हुआ हूँ, जवन कुल में मेरे को आप दे रहे हो साधो हैं साधो पात्रो, ये उचित नहीं है। अद्वैत गोसाई ने बताया जो उचित है क्या उचित है क्या नहीं उचित है ये शास्त्रों का आधार पर विचार करने मैंने किया है। क्या उचित है क्या नहीं उचित है ये सारे मैंने शास्त्रों का आधार पर विचार करके तैयार किया। आप भोजन करने से करोड़ों करोड़ों ब्राह्मण भोजन करने का फल मिलता है, इसीलिए आपको दिया है। चाहे वो लोग गुस्से में आकर मेरे को छोड़ दे, इसमें फर्क नहीं पड़ता, कुछ भी कर दे, लेकिन ये बात सच्चा है, आप भोजन करने से करोड़ों करोड़ों ब्राह्मण का भोजन का फल मिलता है। ऐसा करके एक एक करके हरिदास ठाकुर का महिमा फैलने लगे चारों ओर। बीच में हम कहना भूल गया, ये हरिदास ठाकुर का नाम भजन में जल गया मुस्लिम रूलर जो काजी हैं, ये बड़ा गुस्से में आ गया, ये जलने लगे हरिदास ठाकुर का नाम भजन का महिमा देखकर जलने लगे। बाद में इसको राजा का निर्देश लेकर आदमी भेजा, इसको हरिनाम छुड़ाओ, ये हरिनाम छुड़ाओ इसको, किसी भी हालत से उसका पर जोर जबरदस्त किया। बाद में जब हरिदास ठाकुर माना नहीं, बाद में इसको लेके कहाँ चला गया, बला इसको पिटाई करने के लिए चला गया। कहाँ, एक कालना बोल के एक जगह है बर्धमान डिस्ट्रिक्ट में, एक कालना बड़ा इम्पोर्टेंट जगह है, यहाँ नित्यानंद बाबू का विवाह आदि जानवा वसुधा ठाकुरानी गौरीदास पंडित सूर्यदास पंडित बहुत सारे इम्पोर्टेंट प्लेस है। यहाँ कालना मुल्लुक में इसको 22 बाजार 22 डिफरेंट मार्केट्स ही वॉज बीटन, 22 बाजार में इसको पिटाई की हरिदास ठाकुर को नाम बंद कराने के लिए। नाम बंद करेगा कि नहीं, बंद करो, पिटाई करते करते एकदम मारने का व्यवस्था। लेकिन हरिदास ठाकुर ने बताया खंडो खंडो है, यदि हमारा शरीर अगर टुकड़ा टुकड़ा बना दो हमारा प्राण चले जाए फिर भी हम हरिनाम छोड़ नहीं सकते, हरिनाम हम छोड़ेंगे नहीं। बाद में जब ये जो काजी का जो आदमी पिटाई कर रहे थे ये लोग, हरिदास ठाकुर के सामने बताया इतना पिटाई किया अब मर क्यों नहीं रहे हो, मरना चाहिए था, क्योंकि आप अगर ना मरे तो हमको तो हमारा प्राण जाएगा, हमको मारने के लिए व्यवस्था की आपको आपस भेजा, अब हम मार नहीं सके आपको तो हमारा पनिशमेंट होगी, क्या करें। बाद में हरिदास ठाकुर ने बताया ठीक है, मेरे लिए अगर आपका नुकसान है, अगर मेरे लिए आपका जिंदगी खतरा है, तो ठीक है, चलो कोई बात नहीं, मैं सॉरी छोड़ देता हूँ। बोल के हरिदास ठाकुर
समाधि में सब छोड़ दी और मुस्लिम व्यक्ति ने क्या की, हरिदास ठाकुर का शरीर लेकर नदी में फेंक दिया, गंगा नदी में फेंक दिया। भले ये हिंदू है तो गंगा नदी में फेंक दो, है गंगा नदी फेंकने से इसका बुरा हाल हो जाएगा, बुरा हाल होगा। फेंकने का साथ साथ हरिदास ठाकुर पानी में धीरे धीरे बहते हुए फुलिया शांतिपुर में आ गए। शांतिपुर में अपना भजन कुटीर में गुफा में भजन नाम कीर्तन की, एक लाख नाम, एक लाख नामों में एक 3 लाख नाम करते थे, 3 लाख नामों में 1 लाख नाम चुपचाप करते थे, बाकी 1 लाख थोड़ा पांगशु जॉब अर्थात मुंह थोड़ा जवान चल रहा है थोड़ा, और बाकी जो 1 लाख नाम है चिल्ला चिल्ला के जगतवासी का मंगल के लिए ऐसा कीर्तन करते थे, जगतवासी का मंगल के लिए करते थे चिल्ला चिल्ला कर, क्योंकि हरिनाम परम जप्यम ध्येयम ज्ञम निरंतरम। हरिनाम उच्च स्वर में करना बंद है, माना है शक्त माना है, ये सहजिया व्यक्ति कहते हैं। सहजिया लोग ऐसा कहते हैं, हरिनाम उच्च स्वर में करना उचित नहीं है, मौन रखकर करना है, ये गलत है, क्योंकि शास्त्रों का अपमान है। हरिनाम परम जपम ध्येयम ज्ञम निरंतरम, हरिनाम जप करना उचित है। इस अवस्था में फुलिया में रहते हुए चारों ओर इसका नाम फैल गया, इसका बाद अद्वैत गोसाई का साथ रहने लगे। अद्वैत गोसाई का साथ रहते रहते समय जब महाप्रभु जी ने आविर्भाव की, हरिदास ठाकुर का अंदर में आनंद उल्लास होने लगे और अद्वैत गोसाई का भी आनंद होने लगे, दोनों में आपस में बोलने लगे कुछ जरूर कुछ है। मैंने इन्होंने अनुभव किया जे हरि जे महाप्रभु का आविर्भाव हो गया, आविर्भाव जो भी है। ज़्यादा लंबे समय ये बात नहीं कहते हुए मैं इतना कहना चाहूँ कि हरिदास ठाकुर महाप्रभु का पार्षद है और हरिदास ठाकुर का दैन्य आदि महाप्रभु जी ने प्रकाश की। जब हरिदास ठाकुर रोए हम कहाँ जाए इस अवस्था में, महाप्रभु बोले तुमको लेकर हम पुरुषोत्तम धाम में जाएंगे। पुरुषोत्तम में जाने के बाद हरिदास ठाकुर महाप्रभु का जो भजन कुटीर है, जो काशी मिश्र भवन है, गंभीरा मंदिर में प्रविष्ट नहीं हुए, रास्ते में लिपट गए, रास्ते में जाके और रास्ते में परे रहे। जब हरिदास ठाकुर को लेने के लिए सारे भक्त लोग आए, जब ये गौड़ीय भक्त लोग महाप्रभु को दर्शन करने के लिए जाते थे, जब महाप्रभु का भक्त लोग जब पुरुषोत्तम धाम में चौमासा मनाने के लिए जाते थे, उस समय का बात मैं कह रहा हूँ। हरिदास ठाकुर बाहर में हैं, रस्ते में पड़े हुए हैं, महाप्रभु बुला रहे हरिदास कहाँ आ जाओ, तो हरिदास नहीं आ रहा है। भक्तों लोग पूछ रहे हैं कि आपको महाप्रभु बुला रहे हैं, हरिदास कह रहे हैं मेरा अधिकार नहीं है वहाँ जाने का, क्योंकि मैं पतित हूँ, मैं म्लेच्छ हूँ, पतित हूँ, मेरा जाने का अधिकार नहीं है। जब प्रभु का प्रसाद हो जाए तो बाद में हम थोड़ा रूखा सूखा हम ले लेंगे प्रभु का प्रसाद। ऐसा करके हरिदास ठाकुर ने अपना त्रिनाद विभाव को साबित की, महाप्रभु अत्यंत प्रसन्न हो गया, महाप्रभु अत्यंत प्रसन्न भय प्रसन्न हो गए थे हरिदास ठाकुर का ये स्वभाव आचरण देख के। अंतिम में हरिदास ठाकुर नाम जप करते करते जब अंतिम समय आ गए, महाप्रभु इस सिलसिले में ये बोलना जरूरी है, महाप्रभु रोज सुबह में जगन्नाथ का आरती दर्शन करने के बाद
हरिदास ठाकुर का सामने आते थे, और जब सनातन गोस्वामी थे सनातन गोस्वामी का साथ भी मिलने आते थे, तो अब हरिदास ठाकुर तो वहाँ रहते थे। हरिदास ठाकुर के साथ देखा करके थोड़ा बातें करके और जो भी प्रसाद मिलता था और प्रसाद हरिदास ठाकुर का हाथों में देकर महाप्रभु का ये नियम बना था, महाप्रभु जाते थे। एक दफे महाप्रभु पहुंचे वहाँ, हरिदास ठाकुर जप कर रहे धीरे धीरे। महाप्रभु जी ने पूछा कैसे हो, महाप्रभु जी ने पूछा कैसे हो, हरिदास बोले मैं ठीक हूँ, मेरा अशिष्ट बुद्धिमान, हमारा शंखा नाम पूर्ति नहीं हो रहा है। इसलिए जब गोविंद जी महाप्रभु का सेवक प्रसाद लेके गए तो बोले प्रसाद लेने का आज मेरा अधिकार नहीं है क्योंकि मेरा शंखा नाम पूर्ति नहीं भाई, तो एक काम करो प्रसाद का ऊपर से तुलसी उठाकर मुंह में डाल दी, एक रोंचो एक पार्टिकल वापस का सम्मान की। अब महाप्रभु का पूछने से हरिदास ठाकुर बोले मेरा मन बुद्धि खराब है, बाकी कुछ नहीं है, शंखा नाम पूर्ति नहीं हो रहा है। महाप्रभु जी ने बताए शंखा नाम करने का उतना आग्रह क्यों कर रहे हो, शंखा नाम पूर्ति करने का इतना आग्रह क्यों कर रहे हो, आप तो सिद्ध हो। लेकिन फिर भी महाप्रभु जी का यो बातें हैं, हरिदास ठाकुर ने ना हमको नाम करना ही है 1,00,000। अंतिम समय में हरिदास ठाकुर ने ये महाप्रभु जी को बताए हमारा ये लगता है, हमारा लग रहा है कि आप जगत छोड़ के जाने वाले हो। अंतिम में हरिदास ठाकुर महाप्रभु जी को बताएं क्यों ना जाने हमको लग रहा है कि आप मेरे को छोड़कर जा रहे हो इस जगत से, लेकिन एक वादा करो प्रभु, एक वादा करो आप, जो मैं आपका पहले जगत से जाना चाहता हूँ, मैं आपका पहले जाना चाहता हूँ, आपका ये जो लीला संवरण ये मैं देखना नहीं चाहता हूँ, आप वादा करो मेरा इच्छा पूर्ण करोगे। महाप्रभु जी ने बोले देखो कृष्ण दयामय हैं, भक्तों का वांछा जरूर पूरा करते हैं, चलो कोई बात नहीं। और बताए जे मेरा एक इच्छा है, अंतिम इच्छा, बाकी आपका मर्जी, हमारा ये इच्छा बाकी आपका मर्जी। अंतिम समय में शरीर छोड़ने का समय में आपका चरण कमल मेरा हृदय में पकड़ के और आपका अमृतमय ये जो मुख पद्मों ये दर्शन करते करते मेरा ये शरीर छोड़ने का इच्छा है, बाकी आपका मर्जी है। हरिदास ठाकुर का ये बात मंजूर किया महाप्रभु जी ने। जब हरिदास ठाकुर ने बताया मेरे को ये लीला नहीं दिखाना, आपका पहले मेरा शरीर को इसको व्यवस्था करना, मेरा शरीर जाने का व्यवस्था करना। महाप्रभु जी ने बताए आप मेरा सबसे प्यारा हो, काबिल हो, आपको छोड़ के मैं किसको लेके जीऊं, आपको लेके ही तो मेरा जिंदगी है। महाप्रभु कह रहे हैं आपको लेके ही तो मेरा जिंदगी है, अब आप चले जाओ तो मैं क्या करूं। हरिदास ठाकुर जी ने उत्तर दी प्रभु ऐसा माया मत करो, मेरा माफिक अनंत ब्रह्मांड में कहाँ कैसा आपका सेवक है, किसी से क्या करवा लेते हो आप ही जानते हो, तो ये माया नहीं करना, जरूर पूर्ति करना। नेक्स्ट डे जब हरिदास ठाकुर के सामने महाप्रभु आए, महाप्रभु को बैठा लिया सामने, महाप्रभु का चरण कमल बक्ष में स्थापन की और अपना नेत्र भिंगो आंखों मिलाकर
महाप्रभु का आंखों पर मुखारविंद पर टिके रहे और जय श्री कृष्ण चैतन्य बोलते हुए अपना शरीर का उत्क्रमण कर दिया, छोड़ दिया। अब छोड़ने के बाद महाप्रभु जी ने रोना शुरू कर दिया पागल का मापिक, और गोदी में लेकर नृत्य की और स्वर्ग द्वार जाकर बालू खनन करके उसमें अपना नित्य कीर्तन करके पूरा रास्ता नित्य कीर्तन करके लेके गया। और इन नामाचार्यों को सम्मान देने के लिए खुद अपना हाथों से बालू हटाया और अपना शरीर का समाधि दिया। समाधि देने का बाद एक तो तुलसी रोपण किया समाधि के ऊपर और कहने लगे भक्त लोगों को, तुम सब अहो भाग्यवान हो तुम सब, क्यों हरिदास ठाकुर का जो निर्जान है इसमें जो लोग हिस्सा लिया, जिन्होंने बालू दिया, जिन्होंने कीर्तन किया, जिन्होंने महाप्रसाद पाया, तमाम लोगों का कृष्ण भक्ति होगा ही होगा। और महाप्रभु समुन्दर में नहलाया ये शरीर को समाधि देने का पहले, और नहाने का समय महाप्रभु जी ने इस सागर ये समाधि लेने का पहले महाप्रभु जी ने सागर को बताया, तुम बड़ा भगवान हो, हरिदास का चरण कमल तुमने धुलवाया, हरिदास का चरण कमल तुमने धुलवाया ना, तुम्हारा मापिक भगवान कोई नहीं है। प्रभु कहे समुद्रो ओशन ए समंदर आज सबसे बड़ा तीर्थो बन गया। महापू जी ने खुद बताया, हे समुन्दर आज तुमने सबसे बड़ा तीर्थ में बदल गया, आज तुमने सबसे बड़ा तीर्थ में बदल गया। आप जो हरिदास ठाकुर का चरण को धुलवाया है आपका मग बड़ा तीर्थ बन गया स्वर्ग द्वार में, ऐसा महापू जी ने बताया। और हरिदास ठाकुर का इस समाधि का जो उत्सव है, हरिदास ठाकुर का उत्सव के लिए हरिदास ठाकुर का उत्सव मनाने के लिए महाप्रभु स्वयं जगन्नाथ मंदिर में पंडा लोगों का सामने आनंद बाजार में जहाँ महाप्रसाद मिलते हैं, सारे जगह घूमते हुए महाप्रभु जी ने बताया, मेरा हरिदास चला गया जगत से, ये हरिदास के लिए मैं कुछ मांग रहा हूँ, आप लोगों के साथ भंडारा करेंगे। ऐसा करके सारे प्रसाद इकट्ठा करके स्वरूप गोसाई सब लाए, अपना हाथों से महाप्रसाद देना शुरू कर दिया, परोसना शुरू कर दिया, अपना हाथों से महाप्रसाद का वितरण करना शुरू कर दी। अंतिम में श्री स्वरूप गोसाई ने बैठा लिया, अंतिम में महाप्रभु को बैठा लिया, प्रभु आप परोसने का काम मत करो, देखो आप अगर नहीं प्रसाद पाओगे कोई नहीं पाएगा, सो आप बैठो, ऐसा करके बैठा लिया। महाप्रभु जी ने डिक्लेयर किया, जिन्होंने हरिदास ठाकुर का निजन में हिस्सा लिया, जिन्होंने संकीर्तन में शामिल हुआ, जिन्होंने हरिदास ठाकुर के चरण को धुलवाया समंदर में, जिन्होंने समाधि में एक मुट्ठा बालू भी दिया, जिन्होंने कुछ नहीं किया, सिर्फ हरिदास ठाकुर का यह महोत्सव में प्रसाद सेवन किया, सब कोई के लिए कृष्ण प्राप्ति सुनिश्चित है। खुला भंडारा दे दिया, जो प्रेम संपत्ति ब्रह्मा शंकर को मिलता नहीं, जो प्रेम संपत्ति ब्रह्मा शंकर का सुदुर्लभ है, महाप्रभु जी ने खुला भंडारा बना दिया। ऐसा जो हरिदास ठाकुर है, जिनके साथ महाप्रभु जी ने कई बार ये हरिनाम का महिमा का बारे में चर्चा की, एक दफे चर्चा करते हुए महाप्रभु जी और हरिदास ठाकुर चर्चा कर रहे हैं, महाप्रभु जी ने क्वेश्चन कर रहे हैं, प्रश्न कर रहे हैं और हरिदास उत्तर दे रहे हैं। हरिदास ये जवान लोगों का कैसे मंगल होगा, हरिदास ये जवान लोगों का कैसे मंगल होगा, ये लोग तो हरिनाम नहीं करता है। हरिदास ठाकुर ने बोले, प्रभु आप चिंता मत करो,
क्योंकि ये लोग कम से कम तो हराम बोलता है ना, श्वार को हराम बोलता है ना, तो हराम बोलता है, हा मतलब एक्सक्लेमेशन, हा कृष्णो, ये जो हा है ये एक्सक्लेमेशन है, एट द सेम टाइम हा कृष्णो अगर कहे, हा हा राम कहे तो नामाभास हो जाएगा, नामाभास हो जाएगा, और नामाभास भी मुक्ति हो जाएगा, कोई चिंता मत करो। ऐसा करके हरिदास ठाकुर नाम का महिमा धीरे धीरे प्रकाश की, और हरिदास ठाकुर जी ने बताएं ये स्थावर ये लोग का कैसे मंगल हो। तो हरिदास ठाकुर ने जो कहा ये हमारा एडवांस टेक्नोलॉजी में आज का कहना है, हरिदास ठाकुर कह दिया 550 साल पहले। हरिदास ठाकुर ने बताया महाप्रभु के, महाप्रभु जी को बताया, आप जो चिल्ला चिल्ला कर हरिनाम करते हो उच्च स्वरे, आप जो उच्च स्वरे हरिनाम करते हो, ये हरिनाम धीरे धीरे प्रोपागेट प्रोपागेट होकर स्थावर जंगम में धक्का लगाएगा। दिस सेम साउंड वाइब्रेशन कैन गो है, एक प्रोपागेट करे उसका बाद धक्का लगे और उसका बाद इको आएगा, हरे कृष्ण। तो हरिदास को कह रहे हैं प्रभु तुम परम चेतन वस्तु का भी है, परम परम चेतन वस्तु, परम परम चेतन वस्तु, परम चेतन वस्तु भगवान का नामी है परम चेतन वस्तु। तो ये जो तमाम ये जो पहाड़, ये जो टीला है, पर्वत है, ये सारे के सारे आपका हरिनाम सुनकर जवाब दे रहे हैं। वो कैसे? हरिदास तो कह रहे हैं प्रभु आप जो हरिनाम कर रहे हो ये इसका जो साउंड वाइब्रेशन हर जगह जाके सबको धक्का लगा रहा है और सब कोई का स्थावर उसका इको हो रहा है। हरिदास ठाकुर बोल रहे हैं ये इको नहीं है जरासल, ये इको नहीं है, ये उत्तर दे रहा है। जैसे हमने सुना है भागवत जी महापुराण का, जे सुखदेव गोस्वामी, सुखदेव गोस्वामी का तरफ से झूठा नहीं है, ये पक्का सिद्धांत तो है। हरिदास ठाकुर का ये कहना कितना सच्चा है, हम अगर आपको भागवत जी महापुराण का पहला कंद, पहला स्कंद में ले जाए तो आपको समझ में आएगा वहाँ कैसे सुखदेव गोस्वामी जंगल में जा रहा है पहाड़ी चट्टी में, और वैष्णव गोस्वामी पीछे से बुला रहे बेटा आ जाओ, बेटा आ जाओ, क्यों? क्योंकि वैष्णव जी गोस्वामी, वैष्णव गोस्वामी समझ गया ये पक्का एकदम बनेगा, पक्का ये पक्का हो जाएगा भक्त बड़ा, अभी नहीं है लेकिन पक्का होने का चांस है। इसीलिए यम प्रभु यंदु मनोपेतम अपेत कृतम दैपायन विरह कातर आजुहाव पुत्रेत तन्मय तया तरबो विनेदुन तं सर्वभूत हृदयम मुनिमान तस्मि। ए यंग प्रभु यंद, यंग प्रभु यंद मनोपेतम अपेत कृतम है, ये जो श्लोक है इसमें प्रमाण है। दे सुखदेव गोस्वामी जंगल का ओर जा रहा है पहाड़ी चट्टी से, और पीछे से वैष्णव गोस्वामी बुला रहा है बेटा आ जाओ आ जाओ। वहाँ टीका में लिखा हुआ है, लग रहा है, लग रहा है कि तमाम, लग रहा है कि तमाम स्थावर, लग रहा है कि तमाम स्थावर ये उत्तर दे रहा है, हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण, इको हो रहा है। हरिदास ठाकुर ठाकुर ये इतो इको नहीं है, ये आपका ही जो हरिनाम का रिटर्न दे, ये भी लोग भी उच्चारण कर रहा है, ये लोग भी उच्चारण कर रहा है, वृक्षों आदि पैर पेड़ पौधा सब उत्तर दे रहा है। इसीलिए ये हमारा एडवांस टेक्नोलॉजी में, एडवांस टेक्नोलॉजी में आता है ये। जब कोई साउंड वाइब्रेशन जाता है ये पृथ्वी का कोने कोने में जा सकता है, और कहीं से भी, यहाँ कथा अमेरिका में जा सकता है, कई भी जगह जा सकता है। काजे
हरिदास ठाकुर कह रहे हैं प्रभु तुम जो उच्च स्वर में हरिनाम करते हो लगता है कि पेड़ पौधा आपका जवाब दे रहा है, क्योंकि टिप्पणी में टीका टिप्पणी में विश्वनाथ चकुर्दया आदि सब लिखा, इट सिम्स लग रहा है कि वैष्णव जी चिल्ला रहे हैं का पुत्र है हा पुत्र हा पुत्र, और उत्तर पहाड़ी चट्टी से उत्तर आ रहा है कौ पुत्र कौन किसका पुत्र है लिखा हुआ है बोला भागवत जी महापुराण में। लग रहा है कि वैष्णव जी का जो प्रश्न है, वैष्णव जी का जो क्वेश्चन है इसका उत्तर दे रहा है। वैष्णव जी का जो बुला रहा है ना, आ जाओ पुत्रो, हाँ पुत्रो, हाँ पुत्रो, और ये स्थावर जंगम लिखा हुआ है, मानो कि स्थावर जंगम से उत्तर दे रहा है कौ पुत्र कौन किसका पुत्र है। ऐसा ही माफी हरिदास ठाकुर कह रहे हैं कि आपका जब नाम आप कह रहे हैं उच्च स्वरे, तब ये नाम का जो साउंड है इस शब्द ब्रह्म हर जगह फैल जाता है सारा पृथ्वी में और जगत का मंगल होता है, ऐसे करके विचार बताया। जो भी है ये तो हरिदास ठाकुर का 300,000 नाम करना ये कोई मामूली बात नहीं है। पूरा जिंदगी भर हरिदास ठाकुर ने नाम किया, 300,000 नाम किया और नाम का महिमा प्रकाश किया, और जब ही आगे चलकर हम लोग आज ये हरिनाम का महिमा समझने बैठे हैं आज। तो शुरुआत में ये बोला प्रभुपाद जी ने, नाम अपराध छोड़कर प्रभुपाद जी का जो कहना था, ये जो कृष्ण नाम अगर निरपराध कोई अपराध किए बिना कोई निरपराध रूप से उच्चारित तो होने से आप लोग स्वयं समझ जाओगे कि नाम नाम और नामी अभिन्न है, नाम और नामी अभिन्न है, ये आप ही समझ जाओगे। जब आपका अनर्थ सारे अपराध आपका खत्म हो जाए, अनर्थ खत्म हो जाए, तो आप ही समझने लग जाओगे कि नाम और नामी अभिन्न। और ये नाम से हमारा भजन रहस्य में भी ये चर्चा जो है इतना गंभीर है, ऐसी ये चर्चा इतना गंभीर है, सिर्फ हम ये हरिनाम चिंतामणि के किताब लेके कविता पढ़ने लग जाएंगे होगा नहीं, बड़ा गंभीर। भजन रहस्य में भी भक्तिविनोद ठाकुर हरिनाम का महिमा दिखाया, कीर्तन और हरिनाम का। सो बिना अपराध अगर कोई नाम करे तो समझ में आता है नाम और नामी अभिन्न है। नाम करते करते निष्कपट रूप से नाम करते करते जब अनर्थ हो, याद है ना भागवत जी महापुर के एक श्लोक है, नष्टो प्रायेषु अभद्रेशु नित्यम भगवत सेवया है ये सब श्लोक है सुंदर। तो इधर लिखा हुआ है भागवत जी महापुराण में, नष्टो प्रायेषु अभद्रेशु, अभद्र माने अनर्थ, नष्टो प्रायेषु अवध, जब अनर्थ ऑलमोस्ट गॉन, अनर्थ जब ऑलमोस्ट गॉन, नष्टो प्रायेषु अभद्रेशु, फॉलो, नष्टो प्रायेषु अभद्रेशु नित्यम भागवत सेवा, नित्य भागवत माने नित्य भागवत सेवा माने जो साधु लोग हरिनाम और भगवान का नाम का महिमा प्रचार करते रहते हैं, नित्यम भागवत सेवा माने ऐसा महाभागवत वैष्णव और भागवत जी महापुराण दोनों एक है, ग्रंथ भागवत एक है, भक्त भागवत दोनों का ही नित्यम भागवत सेवा, नित्यम भागवत सेवा। और इसमें क्या होता है,
तमाम अनर्थ राशि धीरे धीरे जाने का बाद भगवान का श्रीनाम करते करते, भगवान का नाम करते करते क्या होता है, भगवान का नाम करते करते भगवान का नाम का अंदर में भगवान का रूप, भगवान का गुण, भगवान का लीला अपने आप स्फूर्त, अपने आप स्फूर्ति प्राप्त होने लग जाता है। पोपात कह रहे हैं आर्टिफिशियल प्रोसीड्योर अब भजन उचित नहीं है, कृत्रिम बनावटी, कृत्रिम रूप से, कृत्रिम आर्टिफिशियल बनावटी रूप से आपको ये कोशिश करने का दरकार नहीं है कि आप नाम भजन में प्रतिष्ठित है, आप रूपानुग भक्त हो, ये प्रमाण करने का कोई दरकार नहीं, क्योंकि इट्स एन ऑटोमेटिक फैक्टर, अपने आप हो जाता है, ये प्रमाण करने का दरकार नहीं है, अपने आप हो जाता है। श्री नाम ग्रहण करते करते जब अनर्थ राशि भग जाता है तो नाम का अंदर में ही रूप गुण लीला परिकर वैशिष्ट्य सारे दिखाए। नामेर कोलिका प्रेम लिखा हुआ है ना, जय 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 हरिनाम, एक कीर्तन भी देखना, ये सब इसमें भक्ति में तो सारे दे दिया है। हरिनाम चिंतामणि है, महान इससे बढ़कर कुछ नहीं है, यहाँ तक कि भगवान भी स्वयं नहीं है, भगवान भी स्वयं नाम का बराबर नहीं। जब भी लिखा है नाम और नामी एक ही है, रूप गोस्वामी बात अपना नाम का जो महिमा वर्णन किए हैं नामाष्टकम में, हरिदास ठाकुर जी ने जो वर्णन किए हैं ना, यहाँ भी लिखा है, हरिदास ठाकुर जी ने स्वयं लिखा है, इधर क्या लिखा है, हरिदास ठाकुर ने नाम में लिखा हुआ है जे बाच्यम बाचकम, लिखा हुआ है बाच्यम बाचकम इति उदेति भवतो नामो सर्वोद्वयम् पूर्वास्मात् परमेव हन्तो करुणम तत्रापि जानी महे हैं जस तस्मिन् विहितापराधो निवाह प्राणी समन्ताद् भवे हैं दश्येनेदम् उपास्य शो ओपी ही सदा नंद्याम बुधौ मज्जति। बाच्यो और बाचक रूप गोस्वामी बाद में लिखा है बाच्यम बाचकम इति उदेति भवतो नामो सर्वोद्वयम् पूर्वस्मात् परमेव हन्तो करुणम तत्रापि जानीमहे। भगवान भगवान आपका प्रकाश है, स्वयं आप योग माया को आश्रय करके इस जगत में आते हो, प्रकट होते हो, संभवामी जुगे जुगे। और दूसरा एक है नित्य विराजितो, आपका स्वरूप भी नित्य विराजित है, और बाच्यो बाचक, बाचक मन नाम दो रूप में कोली काले नाम रूपे कृष्ण अवतार, बहुत सारे प्रमाण है, काउंटलेस प्रमाण। तो ये बाच्यो अबाचक दो स्वरूप है आपका, बाच्यो तब से विग्रह चिदानंद आकार, विग्रह नह तुमी साक्षात भजन्द नंदन, विग्रह नह तुमी, तुम विग्रह नहीं हो, साक्षात भगवान हो। तो विग्रह को ये भी करुणामय प्रकाश, विग्रह प्रकाश, विग्रह प्रकाश गुरुवर्ग ने करा है और करवाया है, विग्रह प्रकाश इच्छा करके गुरुवर्ग ने कराया है, ताकि कोई आदमी आए प्रणाम करने के लिए, कथा सुनने के लिए, तभी मंगल हो सकता है, इसीलिए करवाए। तो रूप गोस्वामी बात कहते हैं बाच्यम बाचकम इति उदेति भवतो नाम सर्वोद्वयम् पूर्वस्मात् परमेव हन्तो करुणम तत्रापि जानी महे। भगवान आपका दो प्रकाश है, अनंत प्रकाश, बस स्थिर मेन, एक बाच्यो एक बाचक।
ये दो ही स्वरूप तुम्हारा है, लेकिन वाच्य तब विग्रह इससे भी बढ़कर है, वाचक स्वरूप तब कृष्ण नाम आदि नाम ये सबसे बढ़कर है। वर्ण रूपी सर्वजीव वर्ण रूपी है आनंद आनंद विश्राम तुम, ये जो वर्ण रूप धारण करके आयो सब जीव हैं भगवान, ये लिखा है भक्तिमन ठाकुर जी रूप गोस्वामी पाद जी का, ये जो श्लोक है ये श्लोक का आधार पर भक्तिमन ठाकुर जी ने कीर्तन किए हैं। भक्तिमन ठाकुर जी कीर्तन लिखे हैं इसका ऊपर, जे प्रभु जी हम लोग को खबर है, हम लोग जान लिया नाथ वाचक स्वरूप और बच्चा अपेक्षा दयामय अपरूप नाम नामी भेद नाई वेदेर वचन तबु नाम नामी होते अधुक करुण। क्या लिखा है भक्तिमन ठाकुर जी ने लिखा है हर जगह, देखो भक्तिमन ठाकुर का ऋण अनंत काल हम लोग दे नहीं सकेंगे, अनंत काल। देखो मनोशिक्षा उसका कीर्तन रचा दिया, देखो नामाष्टकम भक्तिमन कीर्तन रचा दिया, किचा दिया ना नामाष्टकम शिक्षाष्टकम है सारे मनोशिक्षा उपदेशामृत, अरे क्या नहीं किया भक्तिमन ठाकुर जी ने। आहा भक्तिमन ठाकुर है तो सब कुछ है, भक्तिमन ठाकुर नहीं है तो कुछ नहीं है। तो भक्तिमन ठाकुर कीर्तन में बताया बाच्य अपेक्षा दयामय यही अपरूप, हम लोग को खबर है किंतु जानिया छी नाथ वाचक स्वरूप बाच्यापेक्षा दयामय यही अपरूप नाम नामी भेद नाई वेदेर वचन तबु नाम नामी होते अधिक करुण। कृष्ण अपराधे जदि नामे श्रद्धा करी प्राण भरि डाके नाम राम कृष्ण हरि अपराध दूरे जाए आनंद सागरे भाषे सेई अनायासे रसेर पाथारे। आहा कितना सुंदर है देखो, और कितना लिखा जयो जयो हरि नाम चिदानंद मितो धाम पर तत्व अक्षरो या करो नियोजने कृपा करी नाम रूपे अवतरी जीवे दया करिले अपारो। जयो हरि कृष्ण नाम जगजन सुविश्राम सर्वजन। हाँ कितना सुंदर कीर्तन है, सब ऐसा भक्तिमन ठाकुर सब कीर्तन किया, भक्तिमन ठाकुर जी ने दिखाया सब सबसे बढ़कर है भगवान का नाम। लेकिन जब तक ये अनुभव में नहीं आ रहा है तब तक कोई निकम्मा व्यक्ति अगर हरिनाम का माला लेके बैठ जाए, महाराज तो आप कहे हैं आप तो खुद ही कहे नाम ऊपर है, तो निकम्मा व्यक्ति इसका लिए कोई क्या बताए, ऐसा ही जगत है। कोई हरिनाम का माला फेर रहा है, एक दफे हमारा चैतन्य गौरियामठ का और जो कृष्णनगर ब्रांच है वृंदावन से जब हम आते थे धाम में, कृष्णनगर ब्रांच में रहते दामोदर महाराज बहुत प्यार करते थे, बड़ा बड़े बूढ़े हैं अब तो चला गया बहुत दिन हुआ, वहाँ रहते थे और कथा कीर्तन थोड़ा भिक्खा भिक्खा कर देते थे महाराज जी को। तो एक दफे दामोदर महाराज कह रहे हैं जे एक दफे एक बाबा जी आया, चाहे किसका है भूल गया मैं, प्रभुपाद का है कि कौन जाने भूल गया, बोले वो आके हमको दामोदर महाराज कह रहे हैं, वो आके कह रहे हैं कि महाराज आप ये बाहर में एक पोस्टर चिपका दो। दामोदर महाराज कह रहे हैं ये बाबा जी महाराज आए और दो चार दिन रहे हमारा, ठीक है कोई बात नहीं साधु रहे, और बाद में हमको सजेशन दिया एक काम करो महाराज आप बाहर में एक पोस्टर चिपका दो, यहाँ 3 लाख हरिनाम करने वाला एक बाबा है ये चिपका दो। अब महाराज हैरान हो गया क्यों, बोले लोगों को मंगल होगा हमारे पास आएगा, तो ये हरिनाम करने वाला ऐसा मापिक हरिनाम कर बहुत सारे हैं,
ऐसा मापिक हरिनाम करने वाला बहुत सारे है, आपने को साबित करना चाहे नाम सिद्ध महात्मा है, लेकिन हमारा भक्ति विनोद ठाकुर जी ने नाम करके दिखाया। जब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे, काम से आते थे, उसके बाद नाश्ता पानी करके फिर नहा धोवा कर फिर थोड़ा अपना कामकाज किया, बाद में थोड़ा विश्राम ले लिया दो घंटा डेढ़ घंटा, उसका बाद पूरा रात बैठ के हरिनाम कर रहे हैं, हरिनाम कर रहे हैं। दुनिया पूरा सो रहा है, ये असुर लोग, दुनिया पूरा सो रहा है, असुर लोग सो रहे हैं, हरिदास ठाकुर पूरा दिन पूरा रात हरिनाम कर रहे हैं। ये नाम का महिमा पता चलने से तभी कर सकता है, उसका पहले आर्टिफिशियली करने का कोई जरूरत नहीं है। कल हम प्रमाण करेंगे जे नाम का अंदर में, नाम का अंदर में भगवान का, नाम का अंदर में भगवान स्वयं विराजमान हैं, नामेर कोली का प्रेम है। और कीर्तन में भक्ति में ठाकुर भी लिखा ईशोद विकोशी पुनो देखाए निजो देखाए निजो रूप गुनो चित्त हरि लय निजो पास। बांग्ला समझ में आ रहा है? डू यू अंडरस्टैंड बंगाली? भक्ति में ठाकुर जी ने लिखा है नामेर कोली का प्रेम, इट इज द इन बर्ड बर्ड यू नो बर्ड ऑफ फ्लावर। आफ्टर दैट इसके बाद धीरे धीरे प्रकाशित होता है ये कुड़ी, अब धीरे धीरे ये प्रकाश फूल फॉर्म जब प्रकाशित हो जाए गुलाब फूल पद्म फूल ऐसा होता है। नामेर कोली का प्रेम भक्ति में ठाकुर बोला ईश्वर विकसित बनो, जब जरा सा भी आपका नाम प्रकाशित हो जाए ईश्वर बुकेशी मोमो थोड़ा सा नाम आपका स्वरूप प्रकाशित कर दो। भक्ति में ठाकुर जी ने लिखा है ईश्वर बिकोशी पुनो देखाए निजो रूप गुणो, अपना रूप गुण सब प्रकाशित, और चित्त होरी लॉय निजो पास, हमारा चित्त को चिपकने वाला चित्त, चित्त क्यों नाम पर चिपकता है विषयों से, चित्त हरी लॉइन जो पास माने भगवान से चिपक गया, भगवान से चिपक गया ना अच्छा हुआ, चित्त हरी लॉइन जो पास बस हो गया भगवान का पास, यही तो नाम। तो काल प्रमाण करेंगे जीव गोस्वामी पाद जी ने जो लिखा है जे प्रथमम नामनो सवनो शुद्धांत करण अपेक्षो है शुद्धे च अंतकरणे रूप शवने न तदुदय युग्यता भवती है सम्यक उदिते च रूपे गुणानां स्फुरणम है गुणानां स्फुरणे पहले गुण उसका बाद रूप है। यहाँ लिखा हुआ जीव गोस्वामी पाद लिखा है प्रथमम नामनो सवने है तद उदय युग प्रथमम नामनो सवने तदुदय युग्यता भवती सम्यक उदिते च ये सब गुणे गुणे धीरे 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 सारे प्रकाशित हो जाते जीव गोस्वामी पाद लिखा है। तो आर्टिफिशियली कोई नाम करने का कोई जरूरी है नहीं, रूप गुण लीला परिकर सारे अपने आप नाम का द्वारा प्रकाशित हो जाए। भक्ति विनोद ठाकुर जी ने ये भजन रहस्य में इस बात को खुलासा किया। फिर भक्ति विनोद ठाकुर जी ने ये जो बहुत सारे चीज़ लिखा है भक्ति विनोद ठाकुर जी ने उसमें नाम का महिमा के बारे में सब सारे रूपानुग भजन इसमें भी भक्ति विनोद ठाकुर बहुत सारे सिद्धांत विचार प्रभुपाद का भी है। तो ये जो है प्रभुपाद कह रहे हैं अपना अस्मिता, इसमें जो स्थूल और सूक्ष्म शरीर का जो गैपिंग है अपना जो अस्मिता है इसमें जब धीरे धीरे सूक्ष्म शरीर और स्थूल शरीर का जो गैपिंग है इसका जो व्यवधान है माया का गैपिंग जब जब धीरे धीरे रोहित होते जाएगा तब ऐसे ही अपना निजो स्वरूप उदित हो जाता है।
जब अपना सूक्ष्म इतना स्थूल सूक्ष्म शरीर का जो गैपिंग है, परम वस्तु चिन्मय वस्तु भगवान का साथ जो माया का जो भगवान का साथ हमारा जो गैपिंग है, माया का जो गैपिंग है, ये गैपिंग जितना गिरते चलेगा, ये गैपिंग जितना गिरते चलेगा उतना ही अपना स्वरूप प्रकाशित होते चलेगा, निजो सिद्ध स्वरूप उदित होने का बाद निजो सिद्ध स्वरूप उदित होकर नाम उच्चारण करने से कृष्ण रूपेर अप्राकृतत्व दृष्टिगोचर है। जब सिद्ध स्वरूप में पहुंच गया साधक, जब सिद्ध स्वरूप में पहुंच जाता है साधक, उसी समय जो नाम उच्चारण करे उसी समय कृष्ण अपना रूप को अप्राकृत रूप को है अप्राकृत तो दृष्टिगोचर अर्थात दर्शन का विषय होता है। नाम ही जीवों का स्वरूप उदय करा के कृष्ण रूप में आकर्षण कर लेते हैं, नामी जीवों का स्वरूप का उदय करवा के कृष्ण गुण में आकर्षण कर लेता है, नामी जीवों का सक्रिया उत्पन्न कराकर कृष्ण लीला में योगदान करने का व्यवस्था कर देता आकर्षण करके। नाम का सेवा सबसे बड़ा है, नाम उच्चारण कारी जो है इसका महिमा कहा नहीं जाए। इसलिए नाम अपराध का बारे में जब हम चर्चा करें वहां हम दिखाएंगे भगवान अपना चरण में जो अपराध है, भगवान अपना चरण में जो अपराध वो भी छोड़ देता है, चलो कोई बात नहीं, वो भी हट जाता है। भगवान का चरण में जो अपराध है ये भी हट जाए, कब? जब नाम का आश्रय ले, जब नाम का आश्रय ले लिया तो ऐसा ही होता है। तो नाम का महिमा, नाम सेवा करने से नाम उच्चारणकारी अपना जो जितना सारे भजन अंग है, सारे भजन अंगों जो है ये नाम का द्वारा ही पूर्ति हो जाए, नाम का इतना प्रभाव है। और नाम का अपराध का बारे में भी भक्तिविनोद ठाकुर जी ने कहा है, हम इस विषय पर चर्चा जरूर करेंगे अगले दिनों में। तो नाम चिंता मणि कृष्ण चैतन्य रस विग्रह पूर्ण शुद्ध नित्य मुक्त अभिन्नत्वात् नाम नामिनो। नाम नामी का अंदर में कोई भेद नहीं इस विषय में। और भक्तिविनोद ठाकुर जी ने अपना इंट्रोडक्टरी स्पीच में ये जो हरिनाम चिंतामणि वर्णन करने के लिए भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बहुत सारे पद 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 लिखा है कीर्तन का माफिक। अब एक एक करके सब पढ़ने जाए तो समय एक साल में भी होने वाला नहीं, कुछ नहीं होने वाला। इसलिए भक्तिविनोद ठाकुर का कहने का क्या सार वस्तु है, कृष्ण तत्व, कृष्ण नाम और कृष्ण अभिन्न है, कृष्ण कृष्ण शक्ति अचिंत भेदाभेद शक्ति के द्वारा अभिन्न है। ये सारे भक्तिविनोद ठाकुर अपना बांग्ला कीर्तन जैसा लिखा है, कृष्ण शक्ति कृष्ण हईते नाहय स्वतंत्र सेई शक्ति सेई कृष्ण कहे वेद मंत्र कृष्ण विभु शक्ति तार वैभव स्वरूप अनंत वैभवे कृष्ण है एक रूप। ये सारे जो है निचोर हम बताना, हमको निचोर बचाना चाहिए क्योंकि पूरा बोलने जाए तो इतना समय ले लेगा, बहुत समय। तो कृष्ण और कृष्ण स्वरूप अभिन्न है, कृष्ण कृष्ण नाम अभिन्न है, कृष्ण विग्रह और कृष्ण अभिन्न है जो विग्रह हम लोग स्थापन करते हैं, कृष्ण शक्ति कृष्ण से अभिन्न है। सारे सिद्धांत तो विचार आप सुने होंगे पहले भी, जो कि शक्ति शक्ति मत और अभेद, कृष्ण से कृष्ण शक्ति अभिन्न है, ये शक्ति
अनंत शक्ति है, इसमें तीन विभाग है, चित शक्ति, जीव शक्ति और माया शक्ति है, ये सब है। विष्णु शक्ति परा प्रक्ता क्षेत्रज्ञाख्या अथवा परा अविद्या कर्म संज्ञान्या तृतीया शक्ति रिश्यते, एक एक करके हम चर्चा करते रहेंगे। यहाँ अनंत वैभव, अनंत वैभव ब्रह्म संहिता का ये श्लोक से ब्रह्मा जी ने जो प्रत्यक्ष अनुभव की उसका ही वर्ग। जोशक निश्चेषितो कालमथावलंबो जीवंती लोम विलजा जगदन्न नाथा विष्णु महान स इहो यश कला विशेषो गोविंद आदि पुरुषम तमाम तमाम भजन। ये गोविंद को भजन करे जो अनंत ब्रह्मांड में जो प्रकाश फैलता प्रकाश होता है, जिसका निश्वास से ये है महाविष्णु अनंत ब्रह्मांडो, इसका इसका जो रोम रोम में अनंत ब्रह्मांडो, ये महाविष्णु का एक एक रोम रोम में, एक एक रोम रोम में अनंत ब्रह्मांड विराजमान है, तो ये भगवान का कैसे परिमाप करे। हम लोग क्षुद्र जीव है कैसे समझे। बताया गया कि अनंत ब्रह्मांड का प्रकाश होता है जिसका निश्वास से और है, जिसका है और वायु अंदर लेने से सारे सृष्टि समा जाता है भगवान का अंदर में। ऐसा करके भक्ति में ठाकुर जी ने बहुत सारे लिखा है, शक्ति प्रकाश जय सही तो वैभव। शक्ति का अगर प्रकाश फैलता है इसका नाम वैभव बोला जाता है, वैभव बोला जाता है। जो भी है चित वैभव, बहुत सारे अनंत चित वैभव, अनंत वैकुंठ आदि, कृष्ण धाम, वैकुंठ का धाम, गोलोक का, सारे यहाँ कृष्ण भगवान कैसे कहाँ विराजमान हैं, सारे इस बारे में चित वैभव का थोड़ा वर्णन भक्तिविनोद ठाकुर जी ने किया है। फिर इसका बाद कृष्ण भगवान श्री कृष्ण का चित विभूति, कृष्ण का जो चित विभूति यही विष्णु तत्व व शुद्ध सत्व। विष्णु तत्व क्या है, शब्द तो कृष्ण से आया है ना, ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादि आदि गोविंदो सर्व कारण कारण, यह हमने सुना है। तो अनंत ब्रह्मांडो आज जहाँ जो कुछ भी है अन्य व्यतिरिक रूप में सारे भगवान श्री कृष्ण से आए हुए। ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादि आदि गोविंदो सर्व कारण कारण, गोलोक में वैकुंठे कार सब जगह से भगवान का कृष्ण का चित विभूति विष्णु तत्व शुद्ध सत्व। आज ये शुद्ध सत्व ये मिश्र सत्व, शुद्ध सत्व विष्णु तत्व, शुद्ध सत्व है विष्णु तत्व, इसमें मिलावटी नहीं है। जैसे हमारा ये जगत में हम लोग ये त्रिगुण में निमज्जमान है, जैसे जैसे सागर में जाके हम छलांग लगाते पानी में नहाने के लिए, ऐसे ही तमाम ये इन्फिनिटी जगत जो है, इन्फिनिटी जगत त्रिगुण का अंदर में, त्रिगुण का सागर में वो लोग निमज्जमान है। और हर जीवो ऐसा कोई प्राणी नहीं है, ऐसा कोई देवता नहीं, कोई नहीं है जो त्रिगुण का प्रभाव का बाहर है। हाँ हो सके थोड़ा कम या बेसी, थोड़ा क्या कम हो सकता है ज्यादा हो सकता है, लेकिन ऑल दे आर इन एब्जॉर्बिंग कंडीशन इन दिस मेटेरियल वर्ल्ड। ये त्रिगुण का अंदर सागर में निमज्जमान है, इसमें एक एक प्राणी का पूर्व संस्कार का अनुसार जो भाव है उसी का अनुसार उसका, किसी का अंदर में शतगुण शतगुण का प्रभाव ज्यादा है, किसी का अंदर में रजगुण का प्रभाव ज्यादा है, किसी का अंदर में तमोगुण का ज्यादा मत, किसी का अंदर में शुद्ध शतगुण हो नहीं सकता। क्यों, शुद्ध शतगुण मतलब कोई त्रिगुण का मिलावटी नहीं है। जब कहे कि यह व्यक्ति बड़ा सात्विक है, जब कहा जाए कि यह व्यक्ति बड़ा सात्विक है, इसका मतलब ये नहीं कि इसका अंदर में सिर्फ
इसका मतलब ये नहीं कि इसका अंदर में सिर्फ शतगुण है, इसका मतलब ये है शतगुणों शतगुण इज द प्रिडोमिनेटिंग फैक्टर बट रजोगुण इज देयर तमोगुण इज देयर आई मीन एडमिक्सचर। शतगुण कोई व्यक्ति को अगर बोला जाए ये शतगुण ये सात्विक गुण है, सात्विक व्यक्ति है, इसका मतलब ये नहीं इसका अंदर में रजोगुण नहीं है तमोगुण नहीं है, ये होगा ही, ये होगा ही होगा। लेकिन शुद्ध शत भूमिका में जो उतारे मतलब शतगुण तो है ही है वर्तमान, रजोगुण तमोगुण और जो प्राकृत शतगुण, जो प्राकृत शतगुण इसका अंदर में अभी है जिसके लिए आपने उसको बताया शतगुणी व्यक्ति, ये तीनों का कुछ नहीं चाहिए। तमगुण को हटाओ, रजोगुण को धक्का मार के निकाल दो, धक्के लगा कर निकाल दो, शतगुण को भी फेंक दो। कब होता है? जब त्रिगुण का बाहर जाता है शुद्ध शतभूमि का, इस समय शुद्ध शतभूमि का। तो ये हमारा देवता लोग जो है ये लोग सात्विक है जरूर, ये लोग सात्विक है लेकिन मिश्र सत्व, यह शुद्ध सत्व नहीं है, ध्यान देना, ये लोग शुद्ध सत्व नहीं है मिश्र सत्व, इंद्र वरुण आदि सब मिश्र सत्व, यहां तक कि ब्रह्मा शिव आदि सब मिश्र सत्व, शुद्ध मिश्र सत्व ब्रह्मा शिव आदि सब है, ये सारे ये सब हैं। आचित वैभव का विस्तृति का प्रसंग में काल हम बताएंगे इस बीच, इसमें चित वैभव, इसका बाद माया वैभव, इसका बाद जीव वैभव, इसका बाद जीवों का अंदर में कैटेगरी है मुक्त जीव, मुक्त जीव बद्ध जीव, सब धीरे धीरे हम बताते रहेंगे, धीरे धीरे हम बताते रहेंगे, बड़ा महिमामय है। उसके बाद आगे चल के आपको पता चलेगा ये हरिनाम चिंतामणि सचमुच है और ये कहाँ का बात है, बड़ा गंभीर विषय है। तो इस विषय पर चर्चा करते हुए भक्तिविनोद ठाकुर जी ने कुछ बात बताए हरिनाम क्या चीज है। भक्तिविनोद ठाकुर व्याख्या कर, ये एक एक्टो लेक्चर है, भक्तिविनोद ठाकुर का भाषण है, ये भाषण भक्तिविनोद ठाकुर जी ने ये आपका रविंद्रनाथ ठाकुर जी का जो जो जगह है, ये जगह रविंद्रनाथ ठाकुर जी का जो मकान बिल्डिंग है वो जगह उन्हें भाषण दिया था भक्तिविनोद ठाकुर। भक्तिविनोद ठाकुर जी बताए कि नाम छोड़कर भगवान का काल चक्र में, इसका नाम है जोड़ासांकोर नॉर्थ कलकत्ता में, ये शाम बाजार से एक डेढ़ किलोमीटर शायद होगा, मैं गया था बहुत बार। तो ये जो है जोड़ासांकोर में एक भरे सभा में, विद्वान सभा में, विद्वत मंडली में भक्तिविनोद ठाकुर ने एक भाषण दिया हरिनाम की महिमा को उजागर करने के लिए, प्रकाश करने के लिए। भगवान का काल चक्र इतना प्रभावशाली है, इसमें तमाम चीज नष्ट हो जाता है, कोई वास्ता नहीं। तो बद्ध जीव जो क्रियाकर्म के द्वारा जो फल मांगता है ये भी रहता नहीं, ये भी खत्म हो जाता। जब कोई क्रियाकर्म का जो फ्रूटिव एक्टिविटी फलमुखी, कोई क्रियाकर्म करके इसका फल मांगता है, इसमें तमाम चीज नाशवान है, तो ये क्रियाकर्म भी बेकार है और इसका फल भी बेकार हो जाए। धर्म सनुष्ठित पुंसांग विश्वक्षेन कथा सुजो नोत्पादेद यदि रोतिम सोम एव ही केवलम। वर्णाश्रम रूप धर्म का मूल तात्पर्य जो क्या है, वर्णाश्रम धर्म का काल भी बताया था, जब आदमी बद्ध अवस्था में रहता है, वेदों का अनुशासन, जब बद्ध जीव बद्ध अवस्था में रहता है वेदों का अनुशासन पर चलना उचित है, और वेदों का अनुशासन पर चलते हुए जो वर्णाश्रम धर्म का पालन है
यही इसका लिए अभी अभी के लिए अच्छा है. एट प्रेजेंट इट इज वेरी प्रैक्टिकल, क्योंकि वर्णाश्रम धर्म का गुप्त रहस्य है. जब वर्णाश्रम धर्म पालन करते करते, मतलब हर आदमी अपना सौ स्वभाव का अनुसार सांसारिक और शारीरिक विभाग के द्वारा पालन करते हुए, अपना स्वभाव का मुताबिक क्रियाकर्म करते हुए अब अपना जीवन जिंदगी का गुजर बसर करे और हरि कथा चर्चा करते रहे उचित है. अनायास ये जीवन, ये गुजर बसर, अपना चलना, शरीर यात्रा को चलाना, खान पीन, ये सब चलते रहे शरीर यात्रा. तो इसमें क्या होता है, हरि कथा कीर्तन करने का अवसर मिलता है. आप बोलने से विश्वास नहीं करोगे, आज से 50 साल पहले का बात कह रहा हूं, 55 साल 60 साल पहले का. उस समय वातावरण कुछ और था, हर घर घर में तुलसी पौधा है, तुलसी में पानी देना, थोड़ा परिक्रमा करना है, ऐसा व्रत उपवास हमने देखा है. और कहाँ बदल गया, पूरा दुनिया ऑपोजिट हो गया, पूरा ऑपोजिट. तो इसमें हर घर में, गांव गांव में सांझ ढंडे का समय खेती बाड़ी करके आए, जो जो कुछ भी काम धंधा करके आए. तो 200 साल पहले का बाद और भी कुछ और था. उस समय हर घर भर में हरि कथा कीर्तन, किसी घर में विष्णु पुराण, किसी घर में रामचरितमानस, किसी घर में भागवत जी महापुराण, महाभारत, ये सब चर्चा हुआ करता था. ये सब चर्चा हुआ करता था. हाय भगवान, कहाँ चला गया दुनिया. अब कोई किसी को शिक्षा नहीं दे रहे, अब सब काट के फेंक दिया, सारे खत्म कर दिया, कोई मतलब नहीं है, सब छोड़ दो, सब छोड़ दिया. भक्ति मंडल कह रहे हैं, ऐसा अगर वर्णाश्रम धर्म का पालन करते हुए अपना जो स्वभाव संस्कार है इसी का मुताबिक चलते हुए, वर्णाश्रम धर्म का पालन करते हुए व्यक्ति अपना गुजर बसर हो जाए उसका अनायास. अनायास इसीलिए कीर्तन में लिखा. आप लोगों का आजकल का जमाने में याद भी नहीं है, आजकल का जमाने में आप लोग याद भी नहीं रखना चाहते. अनायास से पाए कृष्ण गुण गाए, सुना कभी नहीं सुना ना, लेकिन कीर्तन में है. अनायास काय कीर्तन में भक्तिविनोद ठाकुर लिखा है, लेकिन कोई समझ नहीं गया तो है नहीं. यदि अगर हरि कथा कीर्तन का अवसर मिलता है, हरि कथा कीर्तन आजकल इतना व्यस्त हो गया, लाइफ इतना फास्ट हो गया कि कुत्ता वाली कम कितो बिल्ली का माफिक हो गया, लाइफ कुत्ता बिल्ली का माफिक हो गया, दौड़ते रहे से. इतना फास्ट लाइफ हो गया, फास्ट फूड, खाने का भी टाइम नहीं, फास्ट फूड ऐसा हो गया. जो भी है, ये हरि कथा कीर्तन करने का अवसर मिलना चाहिए. अगर धर्मो सानुष्ठित पुंसाम विश्वक्षे न कथा सुज नोत्पादयत यदि रोतिम सम एव ही केवलम. भागवत जी महापुराण में बताया गया, धर्मो सानुष्ठित, मैं क्षुद्र शूद्र हूं, आ ठीक है, अपना स्वभाव विहित कर्म, अपना स्वभाव का विधान, अपना स्वभाव का विधान पर कर्म, जिसको स्वभाव विहित कर्म बोला जाता है, ये कर्म करते हुए अगर हम आगे चलकर भगवान का कथा कीर्तन में हमारा मन नहीं लग रहा है, तो मेरा जो परिश्रम है, जितना किया है, सब बेकार. चाहे मैं ब्राह्मण हूं, बहुत सारे पूजा पाठ किया, सब कुछ किया, काम धंधा तो मेरा पूजा ही है,
पैसा कमाया, खूब किया, लेकिन भगवान का चरण में, भगवान का कथा कीर्तन में अगर मन ना लगे तो हमारा जितना एनर्जी दिया सब बेकार। इसीलिए अपना अपना हिसाब का अनुसार धर्म सनुष्ठित पुंसाम, हर आदमी के लिए अपना स्वभाव भी तो धर्म, स्वभाव भी तो कर्म क्रियाक्रम करते हुए धर्म सनुष्ठित पुंसाम विश्वक्षेन कथा सुज, भगवान का चरण में अगर अगर लगन लाल ना लगे नोत्पादयत यदि रोतिम श्रम एव ही केवलम, केवल एनर्जी मेरा पानी में गया, केवल एनर्जी मेरा पानी में गया, कुछ नहीं हो पाया। ऐसा करके देखा जाए भगवान, बहुत सारे श्लोक हैं इसमें भगवान बता, भगवत जी महापुराण में भी, यदि अगर भगवान का कथा कीर्तन में ना लगे तो सारे बेकार है। तो अगर हमने पहले बांग्ला कथा में थोड़ा बहुत पहले जो क्रियाक्रम करते हुए अपना स्वभाव विहित, अपना स्वभाव विहित क्रियाक्रम करते हुए आगे चलते हुए अगर भगवान का कथा कीर्तन में मन ना लगे, और उसका पहला कदम क्या है, उसका पहला कदम क्या है, अपना स्वभाव विहित क्रियाक्रम करते हुए व्हाट एवर आई एम डूइंग, कुछ भी कर रहा हूं, ये करने का साथ साथ हृदय में एक धीरे धीरे परिवर्तन आते रहेगा। और ये समाज संसार दो दिन का है, कुछ नहीं रखा है, ये अनुभव करा देगा। कहने का मतलब है मेरा क्रियाक्रम वेद का अनुशासन का पालन करके अगर करते करते मेरा अंदर में ज्ञान का संचारण ना हो जाए, मेरा अंदर में अगर ज्ञान ना पैदा हो जाए कि दुनिया दो दिन का है, कुछ नहीं है, अनित्य संसार है, कुछ नहीं रखा है, जब तक ना हो जाए तब तक ये बेकार है। तो ये वेद विहित तो कर्म करते करते, ये वेद विहित तो कर्म करते करते धीरे धीरे आगे चलकर मेरा अंदर में एक ज्ञान का एक प्रकाश हो जाए। ये जो ज्ञान चर्चा है, ये जो ज्ञान चर्चा है जीवों का, ये जो ज्ञान चर्चा है, ये जो ज्ञान का चर्चा है, ये बड़ा जीवों का उच्च गति लाभ का एक साधन वर्णन किया। लेकिन पहले वाला जो चर्चा हमने किया है, जब वर्णाश्रम धर्म का अनुष्ठान करते करते हरि भगवान का, विष्णु का, भगवान हरि का है, अगर चर्चा ना करे, वर्णाश्रम धर्म पालन करते हुए अगर हरि चर्चा, हरि कथा कीर्तन में मन ना लगे तो ये बेकार है जाएगा। मेरा कई भी धर्म अनुष्ठान ये बेकार हो जाएगा, क्योंकि कर्मों के द्वारा आज तक कभी किसी ने भवसागर पार करके जा नहीं पाया। कर्मों के द्वारा कर्मों का बंधन काटना संभव नहीं है। काल हम चर्चा करेंगे, काल परसों अगले दिनों में, कर्मों के द्वारा कर्मों का बंधन कभी भी काटा नहीं जाए। तो निश्चित रूप में कर्मों के द्वारा निश्चित रूप में भवसिंधु पार होने का कोई रास्ता नहीं है, कोई रास्ता है नहीं। कर्मों के द्वारा कर्म बंधन और ज्यादा बढ़ते रहता है। अगर ये कर्मों वेद भी तो कर्म है, भगवान को सामने रख कर करे, भगवान को सामने रख कर करे, भगवान का चर्चा करते हुए करे, और जो वेद भी तो जो क्रियाकर्म है, ये जो क्रियाकर्म करते रहे, इसमें अगर भगवान का कथा कृत्य में मन लग जाए तो ठीक है,
तो ज्ञान चर्चा जो है जीव का उच्च गति का एक साधन का एक एक विषय है। ज्ञान का चर्चा क्यों करें? लग ज्ञान का चर्चा इसलिए करें, इसमें आत्मशुद्धि होता है। ज्ञान का चर्चा करने से हम मेटेरियल ज्ञान का बारे में नहीं कर रहा हूं, ध्यान दे इस बात पर, मैं कोई मेटेरियल ज्ञान का बारे में नहीं कर रहा हूं। ज्ञान का चर्चा करें तो इसमें आत्मशुद्धि होती है। क्यों? भगवान ने गीता में बताया साफा, नहीं ज्ञाने न सदृशम पवित्रमी विद्यते। ज्ञान का मापिक इतना पवित्र कुछ नहीं है, लेकिन ये मायावादी का ज्ञान नहीं है, ये मायावादी का, आप गलत मत समझो। मायावादी का जो चर्चा है इसमें मैंने जो बहुत पहले गौर पूर्णिमा का समय में एक डेढ़ साल दो साल होने दो साल ऑलमोस्ट दो अब तो हो गया दो साल नहीं डेढ़ साल होगा, उस पहले जब ये हमने जूम लाइन कथा में चर्चा की, किसी ने प्रश्न किया भागवत जी महापुराण का अंतिम जो श्लोक है, अंतिम श्लोक में बोला है कैवल्यैक प्रयोजनम, हमने उसको प्रमाण करके दिखाया प्रभुपाद का प्रवचन से दूसरा जगह से, सारे प्रमाण हमने साबित करके दिखाया। हरिद्वार में हिंदी कथा वहाँ भी हमने ये बात को उठाया था, कैवल्यैक प्रयोजनम जो है ये कैवल्य व्हेन एब्सोल्यूट फॉर्म में पहुंच जाता। प्रभुपाद कह रहे हैं कैवल्य जो आपने बताया, प्रभुपाद जी ने बताया कैवल्य संपूर्ण अप्रतियत अन एवेटेड कैवल्य, जिसका अंदर में बीच में कुछ नहीं है रुकने वाला, ऐसा मापिक जो कैवल्य है, ये कैवल्य यह प्रेम है। देखो कैसा सुंदर विचार। लेकिन ऐसी भागवत का ये श्लोक को कुमा फिरा के मायावादी लोग दूसरा जगह ले गए। कैवल्य के प्रयोजनम, हमको प्रश्न किया, हम बोला देखो बेटा ठीक है, लेकिन कैवल्य जब संपूर्ण रूप से अप्रतिहत कैवल्य यह प्रेम है, अद्वय ज्ञान ब्रजेंद्र नंदन का सेवा यही प्रेम है, इसमें अमंगल का कोई रास्ता ही नहीं बचेगा। तो जो भी है, तो नहीं ज्ञानेन सदृशम पवित्रमिह विद्यते, ज्ञान का मापिक इतना पवित्र कुछ नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप मायावादी ज्ञान को उठा के हमारे सामने पेश कर दोगे, इसका मतलब यह है संबंध ज्ञान, भगवान मेरा है, मैं भगवान का हूं, ये जो विचार है, संबंध जानिया भजित भजित अभिमान हवे दूर। तो ये जड़, ये जो मायावादी का ज्ञान है, ये जो मायावादी का ज्ञान है, जड़ जगत का जो ज्ञान है, ये हमको पवित्र नहीं कर सकता, ये हमको उल्टा कंटामिनेशन कर देगा, ये हमको उल्टा कंटामिनेशन कर देगा। अगर नहीं किया होता तो ब्रह्मा पागल नहीं है, ब्रह्मा जी क्यों बोला, और देवता लोग भी बोला आरुज्य कृच्छेन परम पदम तदह पतति अद अनाद्यत जिस्म अंग्रह, भगवान का सेवा का, भगवान का नाम का, धाम का नित्य स्थिति है, भगवान का साथ हमारा संबंध नित्य है, ये समझना, ये ज्ञान का चर्चा का दैट इज अ फाइनल आउटकम। वेदस्य सर्वे रहमेव विद्यो, इस सारे प्रमाण के द्वारा मैं दिखाना चाहता हूं कि देखो भगवान ने कुछ और बोला, भगवान ने कुछ एक बोला, जीवो ने कोई और समझा। ज्ञान चर्चा जीवों का उच्च गति का एक लाभ का एक साधन रूप में वर्णन किया गया, ये जरूर है, लेकिन वो ज्ञान चर्चा जो आदमी को कंटामिनेटेड बना देता, जो आदमी को भगवान का सेवा से दफा कर देता, ये कौन सी ज्ञान है जो भगवान को ठुकरा देता है, भगवान का सेवा को, ये ज्ञान तो हमको नहीं चाहिए। ज्ञान चर्चा जीवों का उच्च गति लाभ का साधन रूप में वर्णन किया गया,
ज्ञान का फल है आत्मशुद्धि, नहीं ज्ञानेन सदृशम पवित्रमिह विद्यते। आत्मा आत्मवस्तु जरातीत वस्तु, जो आत्मा है, जो आत्मवस्तु है, ये जर का जर तो सामान्य वस्तु है, जरातीत वस्तु, ये भूल जाने से, ये भूल जाने से जब मैं आत्मा हूं मैं शरीर नहीं हूं, ये भूलने से ये हमारा जो अंदर में जीवात्मा है, ये आत्मा, ये भूलने का कारण जो मैं नित्य हूं, मैं चिन्मय हूं, ये भूलने का कारण जरातीत वस्तु होने का बावजूद, जरातीत जर अतीत जरातीत वस्तु होने का बावजूद ये शुद्धबुद्ध खो बैठा है। इसीलिए जीव जरास जर शरीर को पकड़कर कर्म मार्ग में अनंत काल से भ्रमण करते रहते हैं। और ज्ञान चर्चा में कम ये समझ में आता है, मैं जर नहीं हूं, मैं चिन्मय हूं, जर नहीं हूं मैं चिन्मय वस्तु हूं, ये समझ लेना। और ये समझ लेना कि भगवान का नित्य दास हूं, ये समझ लेना। ऐसे करके कर्म में जो इतना आग्रह है, कर्म में कर्म कर्म कांड में कर्म में जितना खिंचावट है, बाद में ज्ञान के चर्चा के द्वारा जब आत्मशुद्धि होते हैं तब ये ज्ञान स्वाभाविक रूप में निष्कर्मों का भाव पर पहुंच जाता है, निष्कर्मों का भाव पर पहुंच जाता है। और इच्छित वस्तु नित्य धर्मों जो चित आस्वादन है, जेतु चित वस्तु का नित्य धर्मों जो चित आस्वादन, ये इसी अवस्था में जड़ अवस्था में शुरुआत नहीं होता। इस श्लोक का चर्चा हम काल करेंगे, आज समय कम है, इसीलिए क्षमा करें, यहाँ चर्चा का विश्राम दे। इस श्लोक का चर्चा काल होना जरूरी है। निष्कर्मम उपि अच्युत भाव वर्जितम न शोभते ज्ञानमलम निरंजनम, इसका चर्चा हम काम करेंगे, काल प्रमाण करेंगे। जो परमंश है, आत्मा राम है, ये लोग भी भगवान का गुणगान, भगवान का नाम कीर्तन में पागल हो जाते हैं। आज यहाँ तक चर्चा का विश्राम दे, धर्मो यहाँ चर्चा का विश्राम दे। यहाँ आज ज़्यादा समय भी नहीं है, तो निष्कर्मम उपयोच्युत भाव वर्जितम न शोभते ज्ञानमलम निरंजनम, ये श्लोक का चर्चा काल हो पाएगा। वांछा कल्पतरु से कृपा सिंधु पतितानंग पावन वैष्णवभ्यो नमो नमः।